إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِ مُحَمَّدٍ كَمَا صَلَّيْتَ عَلَى إِبْرَاهِيمَ وَعَلَى آلِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّكَ حَمِيدٌ مَّجِيدٌ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد معزز حاضرین جمعہ بزرگوں نوجوانوں عزیز بچوں اور پردہ نشین خواتین اسلام ہم اور آپ شعبان کے مہینے سے گزر رہے ہیں اور آج سے تقریباً 19-20 دنوں کے بعد انشاءاللہ رمضان کا مبارک مہینہ شروع ہوگا۔ رمضان کا مہینہ جب آتا ہے تو اس میں جہاں بہت ساری نیکیاں ہم کرتے ہیں وہیں ایک نیکی زکوٰۃ کی ادائیگی کی صورت میں بھی مسلمان ادا کرتے ہیں۔ یوں تو زکوٰۃ کے لیے رمضان کا مہینہ مقرر نہیں ہے، زکوٰۃ کی کنڈیشنز، اس کے شروط اور اس کے قوانین جب پورے ہو جائیں اسی وقت آپ کو زکوٰۃ ادا کرنا ہوتا۔ لیکن اب چونکہ ایک ترتیب بن چکی ہے لوگوں کی، اس لیے رمضان کے مہینے میں زکوٰۃ ادا کرتے ہیں۔ تو آج اور اگلا جمعہ انشاءاللہ، یعنی یہ دو جمعے، ہم زکوٰۃ کے حوالے سے آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھیں گے تاکہ جب رمضان کا مہینہ آئے تو زکوٰۃ کے تعلق سے آپ بیدار رہیں، آپ کو علم رہے اور آپ کی جانکاری میں رہے کہ کیسے آپ کو زکوٰۃ ادا کرنا ہے، کس طریقے سے کرنا ہے، زکوٰۃ کے مستحق کون لوگ ہیں اور زکوٰۃ کن لوگوں کو ادا کرنا چاہیے۔ لیکن زکوٰۃ کے بارے میں جاننے سے پہلے ہمیں مال کے بارے میں بھی جاننا ہوگا، اس لیے کہ زکوٰۃ جس چیز کی ادا کی جاتی ہے اسے ہم مال کہتے ہیں۔ اب چاہے وہ روپے پیسے کی شکل میں ہو، چاہے وہ سونے چاندی کی شکل میں ہو، چاہے وہ جانوروں کی شکل میں ہو، چاہے وہ کھیتی باڑی کی شکل میں ہو، جو بھی ہم زکوٰۃ ادا کرتے ہیں یا جن چیزوں میں زکوٰۃ نکالی جاتی ہے اسے ہم مال کہتے ہیں۔ اس لیے مال کے بارے میں بھی سب سے پہلے ہم چند باتیں آپ کی خدمت میں رکھیں گے۔ سب سے پہلی بات کہ مال سے محبت کرنا اور مال کی خواہش رکھنا یہ غلط نہیں ہے۔ مال سے محبت کرنا انسان کی فطرت میں داخل کر دیا گیا ہے۔ اللہ نے سورہ آل عمران کے اندر بیان کیا، زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ وَالْخَيْلِ الْمُسَوَّمَةِ وَالْأَنْعَامِ وَالْحَرْثِ۔ اللہ نے بہت ساری چیزوں کا نام لیا، انسان کے اندر عورتوں کی محبت، اولاد کی محبت، سونے اور چاندی کی محبت، جانوروں کی محبت،
खेती बाड़ी की मोहब्बत, माल जायदाद की मोहब्बत इंसान की फितरत में डाल दी गई। ज़ालिका मताउल हयात दुनिया, और अल्लाह कहते हैं ये सब दुनियावी जिंदगी के साजो सामान है, ये इंसान की फितरत में इनकी मोहब्बत को दाखिल कर दिया गया। तो माल की मोहब्बत इंसान की फितरत में दाखिल है, ये सबसे पहली बात। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए कहा एक हदीस के अंदर, फरमाया लौकान लिबनी आदम वादियान मिन ज़हबिन लबतगा सालिसन, फरमाया अगर इंसान के पास दो वादी सोने की हो, वादी किसको कहते हैं, दो पहाड़ों के दरमियान जो खाली जगह होती है ना उसको वादी कहते हैं। आप किसी भी दो पहाड़ के दरमियान चले जाएं, जो खाली जगह मिलेगी उसको वादी कहते हैं। कितना लंबा चौड़ा होता है वो, कितनी बड़ी जगह होती है वो, अगर उस जगह के बराबर दो जगह हो और उस दोनों जगह के बराबर इंसान को सोना दे दिया जाए, लब तगा सालिसन, तो इतनी मोहब्बत है फितरत में इसके माल से, फरमाया लब तगा सालिसन, तीसरे की भी तलाश करेगा, तीसरा मिल जाए, चौथा, चौथा मिल जाए, पांचवा। एक हदीस के अंदर प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया, ला यमलाउ जौफ इब्नी आदम इल्ला तुराब, इंसान का पेट मिट्टी के सिवा और कोई चीज नहीं भर सकती। यानी इंसान जब मर जाता है तब जाकर के उसकी ख्वाहिश पर ब्रेक लगता है, वरना उससे पहले वो माल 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 दुनिया कमाने के चक्कर में लगा रहता है। तो इंसान की फितरत में माल की मोहब्बत को दाखिल कर दिया गया। दूसरी बात, माल की ख्वाहिश रखना कि मेरे पास माल ज्यादा हो जाए, ये ख्वाहिश रखना गलत नहीं है। मशहूर दुआ है जो हम सब जानते हैं, बच्चा बच्चा जानता है, रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसना वफिल आखिरति हसना वकिना अज़ाबन्नार। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महबूब दुआओं में से एक दुआ, क्या कहते थे, ऐ हमारे रब तू हमारी दुनिया अच्छी बना दे। दुनिया अच्छी कब बनेगी, माल होगा तब दुनिया अच्छी बनेगी। दुनिया को अच्छी बनाने की एक वजह जो है, एक सबब जो है, एक रीजन जो है, वो ये कि इंसान के पास माल हो। तो दुनिया की ख्वाहिश रखना, माल की ख्वाहिश रखना ये गलत नहीं है। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ है, कुरान की दुआ है, कहते हैं कि अल्लाह हमारी दुनिया अच्छी बना दे और हमारी आखिरत भी अच्छी बना दे, वकीना अजाबन्नार, और हमें जहन्नम के अजाब से बचा लेना। तो माल ज्यादा हो जाए, मेरे पास बहुत माल हो, यह ख्वाहिश रखना गलत नहीं है। आप ज्यादा माल की ख्वाहिश रख सकते हैं, यह दूसरी बात। तीसरी बात, और वो ये कि आप ख्वाहिश रखें, माल से मोहब्बत करें, लेकिन एक बात याद रखें कि मालो दौलत यह दुनियावी खूबसूरती है, दुनियावी खूबसूरती है। अल्लाह ने कहा अलमाल वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया, सूरतुल काफ़र जुमा को आप पढ़ते हैं, अल्लाह कहते हैं माल और औलाद ये दोनों दुनियावी जिंदगी की खूबसूरती है। वल बाकियात الصالحات خير عند ربك ثوابا, और जो बाकी रह जाने वाली नेकियां हैं वो आपके रब के पास बेहतर हैं। बाकी रह जाने वाली नेकियां क्या हैं, आप औलाद की सही तरबियत कर लें, वो औलाद आपके मर जाने के बाद दुआ करे। बाकी रह जाने वाली नेकियां क्या हैं, आपके पास माल हो उस माल का सही इस्तेमाल करें। बाकी रह जाने वाली नेकियां क्या हैं, आप नमाज पढ़ें, रोजे रखें, कुरान की तिलावत करें और दीगर जो नेकियां वो सारे काम करें। लेकिन अगर आपने माल को सब कुछ समझ लिया, औलाद को सब कुछ समझ लिया, तो याद रखें ये माल ये दुनियावी खूबसूरती है और ये औलाद भी ये दुनियावी खूबसूरती है, ये अल्लाह ने बयान किया। तीसरी बात, चौथी बात, कि अगर आपके पास माल है ना तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप बहुत बड़े हैं। बहुत सारे लोग क्या समझते हैं, अरे मेरे पास माल है, अल्लाह मुझसे बड़ी मोहब्बत करता है। कारून के पास भी माल था। किसी के पास माल का होना उसके बड़ा होने की दलील नहीं है। किसी के पास माल ज्यादा हो जाए यह उसकी फजीलत की दलील नहीं कि उसका मकाम अल्लाह के नजदीक बहुत बड़ा है, यह दलील नहीं है इस बात की। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नल्लाहा ला यंदुरु इला सुवरिकुम वला इला अमवालिकुम वलाकिन यंदुरु इला कुलूबिकुम व अमालिकुम, कहा अल्लाह तुम्हारे माल को, तुम्हारी शक्लों को नहीं देखता, अल्लाह तुम्हारा दिल देखता है और अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारा अमल देखता है कि तुम क्या कर रहे हो। तो किसी के पास माल होगा ना, होगा, कोई सेठ होगा, होगा, कोई किसी के पास जो है करोड़ों रुपए होंगे, होंगे, लेकिन किसी के पास माल का होना ये उसके अजीम बड़ा होने की दलील नहीं है। इन अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम,
अल्लाह के नजदीक सबसे ज्यादा मुअज्जज वो है जो तुम में सबसे ज्यादा तकवा वाला, जिसके पास तकवा है, जिसके पास नेक अमल है, जिसके पास अल्लाह का डर है, जिसके पास कुरान और हदीस की रोशनी में जिंदगी गुजारना है, वो बंदा अल्लाह की नजर में मुअज्जज है, मुकर्रम है, इज्जत वाला है। किसी का मालदार हो जाना ये उसके इज्जतदार होने की दलील नहीं है। ये चौथी बात। पांचवी बात मेरे भाई और बुजुर्गों, और वो ये कि माल और दौलत में आपको अगर अल्लाह ने माल दे दिया ना, तो अब आपके पास माल आ गया, तो इस माल में जहां आपका हक है वही आपके साथ साथ दीगर लोगों का भी हक है। बहुत सारे लोग बस अपना ही देखते, नहीं, ईमान वालों की सिफत यह है, अल्लाह ने कहा वआतल माल अला हुब्बिही ज़विल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीन वबन सबील। ये माल की मोहब्बत रखते हैं, लेकिन माल से मोहब्बत करने के बावजूद जब इनके पास माल आता है तो ये अल्लाह को खुश करने के लिए रिश्तेदारों को भी देते हैं, मिस्कीनों को देते हैं, मुसाफिरों को देते हैं, यतीमों को देते हैं, गरीबों को देते हैं, मांगने वालों को देते हैं, ना मांगने वालों को देते हैं, अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं। तो माल में जहां आपका हक है वही आपके साथ साथ आपके दीगर रिश्तेदारों का और दीगर लोगों का भी हक है। ऐसे ही छठी बात यह है कि माल और दौलत की मोहब्बत में अगर आप मुब्तला हो गए, अगर आपने माल की मोहब्बत में मुब्तला हो करके अल्लाह को और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भुला दिया, इनकी मोहब्बत को पीछे छोड़ दिया, अल्लाह की मोहब्बत को आगे कर दिया, तो याद रखें आपकी जिंदगी में अल्लाह का आजाब आएगा। इंतजार करें, अल्लाह का आजाब आएगा आपकी जिंदगी। बाद देखें माहौल बन गया, माल माल माल, जैसे चाहो ऐसे माल कमाओ, बस आना चाहिए। माल की मोहब्बत में इतना मुब्तला हो गए हैं, हलाल हराम की तमीज भुला बैठे, अच्छाई बुराई की तमीज भूल गए। कहा माल की मोहब्बत में अगर मुब्तला हो जाओगे तो इंतजार करो। सूरत तौबा के अंदर अल्लाह ने जिक्र किया, قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها। आठ चीजों का अल्लाह ने नाम लिया, माँ बाप, बेटा बेटी, शौहर बीवी, और इसी तरीके से भाई बहन, रिश्तेदार, माल, तिजारत, बिल्डिंगें। इन आठ चीजों का अल्लाह ने नाम दिया। इन आठ चीजों में से तीन चीजों का ताल्लुक माल से है। एक तो आपके पास जो माल है बैंक बैलेंस है, दूसरे जो आप तिजारत कर रहे हैं आपकी दुकान है, तीसरे ये जो आपने घर और बिल्डिंगें बना रखी है। इन तीनों चीजों को माल करार दिया। कहा अगर इन आठ चीजों की मोहब्बत आपकी निगाह में, आपकी जिंदगी में, अहब इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिहि, अल्लाह रसूल और दीन की मोहब्बत से ज्यादा हो गई है, फतरबसु, इंतजार करो, हत्ता यती अल्लाह बि अम्रिहि, अल्लाह की तरफ से अजाब के आने का। आज मुसलमान दुनियावी चीजों की मोहब्बत में, माल की मोहब्बत में इतना मुब्तला हो गया, उसे नमाज की फिक्र नहीं है, उसे जुमा का वक्त हो गया मालूम है, आने की फिक्र नहीं है उसको, अपने टाइम के हिसाब से वो आएगा, अपने टाइम के हिसाब से वो मैनेज करेगा, सारी चीजों को अपने हिसाब से देखेगा। माल की मोहब्बत में मुब्तला हो जाओगे अल्लाह अजाब में मुब्तला कर देगा, अल्लाह के अजाब के आने का इंतजार करो। ऐसे ही मेरे भाई और बुजुर्गों, सातवीं बात माल के ताल्लुक से यह है कि माल और दौलत के सिलसिले में बखीली करना, कंजूसी करना, माल को जो है अपने पास जमा करके रखना, ये आपके लिए खैर नहीं है, यह आपके लिए शर है, यह आपके लिए बुरा है, यह आपके लिए किसी भी हिसाब से अच्छा नहीं है। बहुत सारे लोग इतने बखील होते हैं कि वो दूसरों पर खर्च करना तो दूर की बात है, वो अपनी जात पर, अपने बच्चों पर, अपने घर वालों पर, अपनी बीवी पर भी खर्च नहीं करते, कहते माल खत्म हो जाएगा। अल्लाह ने कहा वला यहसबन्नल लदीना यबखलून बिमा आताहुमुल्लाहु मिन फज़लिही, जिन लोगों को अल्लाह ने माल दिया है और वो उस माल में बखीली करते हैं और ये समझते हैं हुआ खैरल लहुम, ये इनके लिए अच्छा है, बल हुआ शर्रल लहुम, नहीं नहीं ये इनके लिए बुरा है, सयुतवकून मा बखिलू बिही यौमल कियामा, बहुत जल्द कयामत के दिन इनके माल को जिसमें इन्होंने बखीली की है इनके गले का तौक और पट्टा बना करके इनके गले में डाल दिया जाएगा। वलिल्लाही मीरातुस समावाती वल अर्ध, अल्लाह ही के लिए आसमान और जमीन की मीरास है। जिस माल को तुम अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं कर रहे हो, अपनी जात पर खर्च नहीं कर रहे हो, आप याद रखो कि उसी माल को अल्लाह जब चाहे ले सकता है, क्योंकि माल देने वाली जात अल्लाह की है। खर्च करो,
अपनी जात पर, अल्लाह ने माल दिया असर देखना चाहता है उसका। फजूल खर्ची ना करो, बखीली भी ना करो, दूसरों पर भी खर्च करो, अपनी जात पर खर्च करो। अल्लाह ने माल दिया, अच्छा खाओ, अच्छा पहनो और जो है अच्छे से जिंदगी गुजारो। ये क्या कि आपने माल रखा हुआ, ये माल आप कब्र में लेकर के जाएंगे साथ में? बखीली करना किसी भी हिसाब से बेहतर नहीं। इसीलिए आप देखें जो लोग बखील होते हैं ना, उनका माल अगर सीधे रास्ते से नहीं जाता है तो टेढ़े रास्ते से अल्लाह रब्बुल आलमीन निकलवा लेता है उनसे, किसी और रास्ते से उनको माल खर्च करना पड़ता है। तो अपने माल में बखीली ना करें, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान किया। आठवीं बात मेरे भाई और बुजुर्गों, माल और दौलत को अगर अल्लाह ने दिया है, जितना भी दिया है, जैसे भी दिया है, आपके माल में ज़कात फ़र्ज हो रही है नहीं हो रही है, लेकिन इस माल को अपने लिए हर सूरत में फ़ायदेमंद बनाएं। माल को अपने लिए फ़ायदेमंद बनाएं, क्योंकि ये दुनिया में रह जाने वाली चीज़ है, इसको आप अपने साथ नहीं लेकर के जा सकते। ये माल अल्लाह ने दिया है, अल्लाह ले लेगा जब चाहे, लेकिन अगर आपने इस माल को अपने लिए फायदेमंद नहीं बनाया तो फिर कौन इस माल को आपके लिए फायदेमंद बनाएगा? प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हदीस है, इंसान कहता है माली माली मेरा माल मेरा माल। क्या इंसान का माल क्या है? तीन टाइप का माल उसका है, माक लफाफना, खा लिया, खाकर खत्म कर दिया, यह आपका है, यही आपका है, अच्छा खाओ, माल अभी सफा बिला। दूसरे नंबर पर फरमाया जो पहन लिया, पहनकर पुराना कर दिया, फाड़ दिया उसको, ये उसका है। औ आता फक्तना, नंबर तीन फरमाया जो अल्लाह के रास्ते में दे दिया और उसे स्टोर कर लिया। ये तीन टाइप का माल इंसान का अपना है। वमा सिवा दालिका, इन तीनों के अलावा जो माल है, फहुआ ज़ाहिबुन, तो वो उस इंसान से दूर चला जाने वाला है। वह तारिकुहु लिन्नासी, और वो इंसान जिसने माल कमाया था वो उस माल को दूसरों के लिए छोड़ करके चला जाएगा, छोड़कर चला जाएगा। इसीलिए प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इंसान जब मर जाता है उसके पीछे तीन चीजें जाती हैं, अहलुहु व मालुहु व अमलुहु, नंबर एक उसकी फैमिली, नंबर दो उसका माल, और नंबर तीन उसका अमल। फयरजिउ इस्नानि व यबका वाहिद, दो चीजें वापस चली आती हैं, एक चीज उसके साथ रह जाती है। यरजिउ अहलुहु व मालुहु, उसकी फैमिली, उसका माल, ये वापस चला आता है। व यबका अमलुहु, और उसका अपना अमल उसके साथ कब्र में बाकी रह जाता है। कितना बेवकूफ है वो इंसान जो पूरी जिंदगी माल कमा रहा है, कमा रहा है, कमा रहा है, लेकिन अल्लाह के रास्ते में नहीं लगा रहा, उस माल को अपने लिए फायदेमंद नहीं बना रहा, ना मस्जिद में दे रहा है, ना मदरसों में दे रहा, बल्कि जकात फर्ज हो रही है तो जकात भी अदा नहीं कर रहा, बल्कि खुद खा जा रहा है। उस इंसान से ज्यादा बुरा कौन है? उस इंसान से ज्यादा अजीबो गरीब कौन है कि जो अपने कमाए हुए माल को अपने ही लिए अपनी जिंदगी में फायदेमंद ना बना ले? उस इंसान से ज्यादा बेवकूफ कोई नहीं है। खा लो, जो खा लोगे वही आपका, जो पहन लोगे वही आपका, और जो अल्लाह के रास्ते में दे दोगे वही आपका है। एक रुपया दो अल्लाह के लिए दो, एक हजार दो अल्लाह के लिए दो, एक लाख दो अल्लाह के लिए दो, यही बाकी रह जाने वाली नेकियां। वल बाकियात सालिहात, जो माल आपके पास है उस माल को अपने लिए आप फायदेमंद बनाए। ये आठवीं बात। नौवीं बात, माल दौलत कमाएं और जरूर कमाएं। माल दौलत आपके पास ज्यादा हो, ख्वाहिश रखें, जरूर रखें। माल दौलत आपके पास ज्यादा हो, अल्लाह से दुआएं भी करें, कोशिशें करें, भाग दौड़ करें, ज्यादा से ज्यादा माल कमाएं। आप जितने अमीर होंगे इस्लाम को उतनी मजबूती मिलेगी, आप जितने मालदार होंगे हमारी मस्जिदें उतनी मजबूत होंगी, आप जितने मालदार होंगे हमारे मदरसे इस्लामी किले उतने ही ज्यादा मजबूत होंगे, आप जितने मालदार होंगे दूसरों को उतना ही ज्यादा हमसे डर और खौफ आएगा। इसलिए मालदार बनो, माल कमाओ, जरूर कमाओ। लेकिन नौवीं बात याद रखो मेरे भाई और बुजुर्गों, आपके पास माल जो आ रहा है उस माल के बारे में मुहतात रहो कि ये माल हराम रास्ते से नहीं आना चाहिए बल्कि हलाल रास्ते से आना चाहिए। हलाल रास्ते से कमाओ, जो कमाओ, जितना कमाओ, जैसे कमाओ, लेकिन हलाल तरीके से कमाओ। ये माल के बारे में ये बात याद रखो। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रसूलों को भी, ईमान वालों को और आम लोगों को, तमाम तरह के लोगों को मुखातब करके फरमाया, फरमाया या अय्युहर रुसुलु कुलू मिनत्तय्यिबात,
اے رسولو پاکیزہ اور حلال مال کھاؤ. یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات, اے ایمان والو پاکیزہ اور حلال مال کھاؤ. یا ایھا الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا, اے لوگو پاکیزہ اور حلال مال کھاؤ. ہر طرح کے لوگوں کو اللہ نے نام لے کر انسانوں کو, ایمان والوں کو, رسولوں اور پیغمبروں کو حلال کی اتنی اہمیت ہے کہ اللہ نے الگ الگ نام لے کر کے مینشن کر کے فرمایا پاکیزہ اور حلال مال کھاؤ اور حرام مال سے اپنے آپ کو بچاتے رہو. اس لیے کہ حرام کماؤ گے عبادتیں قبول نہیں ہوں گی, حرام کھاؤ گے دعائیں قبول نہیں ہوں گی, حرام کھاؤ گے حج اور عمرے قبول نہیں ہوں گے, حرام کھاؤ گے روزے قبول نہیں ہوں گے, حرام کھاؤ گے تمہارے رمضان کی عبادت قبول نہیں ہوں گی. حلال کھاؤ گے اللہ جسم میں برکت دے گا, اللہ گھروں میں برکت دے گا, اللہ اولاد میں برکت دے گا, اللہ عبادتیں قبول کرے گا, اللہ نیکیوں کی مزید توفیق دے گا. اس لیے یاد رکھو جو مال کماؤ جتنا کماؤ حلال طریقے سے کماؤ اور حلال راستے سے تمہارے پاس مال آنا چاہیے, حرام طریقے سے مال نہ کماؤ. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک زمانہ ایسا آنے والا ہے, ایسا آنے والا ہے انسان اس بات کی پرواہ نہیں کرے گا اس کے پاس جو مال آ رہا ہے وہ حلال طریقے سے آ رہا ہے یا حرام طریقے سے آ رہا ہے. آپ مسلمان ہیں, اللہ کا نام لیتے ہیں, رسول کا نام لیتے ہیں, دین کے ماننے والے ہیں, یہ آپ کی بنیادی ذمہ داری ہے کہ آپ کے پاس جو مال آئے وہ حلال طریقے سے آنا چاہیے. مال کے حوالے سے دسویں اور آخری بات یہ ہے کہ میرے بھائی اور بزرگوں, آپ کے پاس جو مال آ گیا, جو مال آپ نے کما لیا, بہت اچھی بات ہے, لیکن مال کے تعلق سے یہ بات بھی یاد رکھیں کہ آپ کے پاس جتنا مال ہو جیسے آپ خرچ کریں, جہاں چاہیں خرچ کریں, لیکن یاد رکھیں قیامت کے دن جو آپ سے پانچ سوالات ہونے والے ہیں اس میں سے دو سوال کا تعلق اسی مال سے ہے, من عین اکتسبہ وفی ما انفقہ, مال کمایا کہاں سے اور خرچ کہاں پر کیا. بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم مال حرام طریقے سے کماتے ہیں لیکن خرچ کہاں کرتے ہیں, حلال جگہ پر. بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ حلال طریقے سے کمایا ہے لیکن حرام جگہ پر خرچ کرتے ہیں. یہ دونوں چیزیں حلال ہونی چاہیے, کمائی بھی حلال ہو, جہاں خرچ کر رہے ہیں وہ جگہ بھی حلال ہو, دونوں میں سے کوئی ایک بھی حرام ہوا تو یاد رکھیں آپ کا وہ عمل اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوگا بلکہ الٹا آپ کو اللہ کے ہاں جواب دینا پڑے گا. تو یاد رکھیں جو مال بھی کمائے حلال طریقے سے کمائے, جہاں خرچ کرے حلال جگہ پر خرچ کریں. ایسا نہ ہو کہ آپ کمائیں تو حلال طریقے سے لیکن آپ کہیں فلم دیکھنے میں لگا رہے ہیں, کہیں جوا کھیلنے میں لگا رہے ہیں, کہیں سگریٹ پینے میں لگا رہے ہیں, کہیں تمباکو کھانے میں لگا رہے ہیں, کہیں اور دیگر جو ہے سود کے کاروبار میں ملوث ہیں, اور آپ نئے نئے طریقے جو ایجاد ہو رہے ہیں سود کے, اور جانے جو ہے پتہ نہیں کون کون سی شکلیں بنی ہوئی ہیں حرام کاری کی, آپ اپنا مال وہاں لگائیں گے تو آپ سے زیادہ بے وقوف انسان کوئی اور نہیں ہے. یہ آپ نے مال کے بارے میں چند باتیں سن لیا. اب آئیے زکات کی طرف چلتے ہیں. مال کی زکات آپ کو نکالنا ہے تو اب زکات کے بارے میں چند باتیں ہم آپ کی خدمت میں پیش کریں گے, اور آج جو باتیں ہم رکھیں گے چار باتیں آپ کو زکات کے حوالے سے آج انشاءاللہ ہم بتائیں گے. سب سے پہلی بات, زکات کہتے کس کو ہے, زکات کہتے کس کو ہیں. زکات دیکھیں, زکات یہ عربی زبان کا لفظ ہے, جسے توحید عربی زبان کا لفظ ہے, صیام یا صوم عربی زبان کا لفظ ہے, اور اسی طریقے سے حج عربی زبان کا لفظ ہے, اسے زکات عربی زبان کا لفظ ہے. اس کا مطلب کیا ہے, اس کے دو معنی بنیادی طور سے بیان کیے گئے. نمبر ایک, پاکی صفائی ستھرائی, اور نمبر دو, زیادتی اضافہ اور برکت. یہ دو معنی ہے اس کا زکات کا. ایک معنی کیا ہے, پاکی صفائی ستھرائی, اور ایک معنی ہے برکت اضافہ بڑھ جانا. یہ دونوں معنی زکات میں شامل ہیں. ایک بندہ جب زکات دیتا ہے تو وہ گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے, وہ اس کا مال پاک ہو جاتا ہے. ایک بندہ جب زکات دیتا ہے تو اس کے مال میں برکت آتی ہے. تو یہ دونوں معنی شامل ہے کہ بندہ جب زکات دے تو اس کا بقیہ مال پاک ہو جاتا ہے اور اس کے بقیہ مال میں اللہ کی طرف سے برکت آ جاتی ہے. تو یہ زکات کا دو معنی ہے. زکات شریعت میں کس کو کہتے ہیں, یہ تو ہم نے ڈکشنری کے حساب سے معنی دیکھا, لیکن زکات ایکچوئل میں کہتے کس کو ہیں. تو دیکھیں, زکات کہتے ہیں کہ ایسا حق, یجب فی مال مخصوص, کہ جو خاص مال میں واجب ہو جاتا ہے.
अब ये खास माल क्या है इसकी तशरीह हम बाद में करेंगे। जो खास माल में वाजिब हो जाता है लिताइफति मखसूसा, एक खास जमात के लिए। खास जमात कौन है? जिनका अल्लाह ने नाम लिया कि जकात किसको किसको दी जाएगी। और नंबर तीन इसमें क्या है? फी वक्त मखसूस, खास वक्त में। गोया कि जकात कब वाजिब होती है? जब वो माल एक खास मकदार, एक खास लेवल तक पहुंच जाए। किसको दी जाएगी? कुछ खास लोगों को दिया जाएगा। कब दिया जाएगा? एक खास टाइम और एक फिक्स टाइम पूरा हो जाने के बाद इसे जकात कहा जाता है। यह जकात की तारीफ है। आगे बढ़ेंगे जकात की अहमियत का, इंपॉर्टेंस ऑफ जकात। जकात की इंपॉर्टेंस, उसकी अहमियत क्या है? तो जकात की अहमियत जानने के लिए सिर्फ एक बात काफी है, और वो बात यह है कि जकात इस्लाम का एक रुकन है। इस्लाम के 5 अरकान हैं, तौहीद, नमाज, जकात, रोजा और हज। इन 5 अरकान में से जकात का नंबर 3 है। तौहीद के बाद नमाज, नमाज के बाद जकात, 3 नंबर पर जकात आती है। और आप देखें कि अल्लाह ने कुरान मजीद में जगह जगह नमाज कायम करो जकात दो, नमाज कायम करो जकात दो, नमाज कायम करो जकात दो। अब बहुत सारे मकामात पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस बात का हुक्म दिया है। जकात इस्लाम के अरकान में से, इस्लाम के सुतूनों में से एक सुतून है, एक खंबा, एक पिलर है, एक रुकन है। इसका मानना हर इंसान पर, हर मुसलमान पर जरूरी है। अगर कोई बंदा ये कहे कि भाई मैं जकात वकात नहीं मानता, मैं जकात नहीं, जकात क्या है? जकात का अगर कोई इनकार कर दे वो मुसलमान नहीं रह जाता, वो इस्लाम से खारिज हो जाता। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतकाल हुआ तो इंतकाल से पहले बहुत सारे लोगों ने इस्लाम कबूल किया था। अब प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतकाल कर गए तो ये जो नए नए मुसलमान हुए थे ना, इन्होंने जकात देना छोड़ दिया। काम जकात नहीं देंगे, ये सिस्टम सिर्फ नबी के जमाने तक था, अब नहीं देंगे हम। इन्हें मानईने जकात कहा जाता है सीरत की किताबों में। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु खलीफा बने तो उन्होंने, जब उनको इल्म हुआ तो उन्होंने कहा अल्लाह की कसम मैं ऐसे लोगों से जरूर लड़ाई करूंगा, जंग करूंगा जो जकात देने से इनकार करते हैं। पता क्या चला कि अगर कोई इस्लाम के इस रुकन का, इस्लाम के इस सुतून का इनकार कर दे, सिर्फ इनकार, मैं नहीं मानता, इतना कह दे कि मैं नहीं मानता, चाहे वो जबान से कहे या अमल से कहे, तो ऐसी सूरत में वो बंदा इस्लाम के दायरे से, इस्लाम के सर्कल से निकल जाता है, वो मुसलमान बाकी नहीं रहते। ये जकात की अहमियत है। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बुनियल इस्लाम अला खमसिन, इस्लाम की बुनियाद 5 चीजों पर कायम है। शहादत अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह व इकामिस सला व इताइ ज़का व सौम रमजान व हज्जिल बैत मन इस्तताअ इलैहि सबीला। फरमाया नंबर 1, इस बात की गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई सच्चा माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। नंबर 2, नमाज कायम करना। नंबर 3, जकात अदा करना। नंबर 4, रमजान के महीने का रोजा रखना। और नंबर 5, अगर अल्लाह ने ताकत दी है तो जाए खाने काबा का हज करे। ये इस्लाम के 5 अरकान हैं, उनमें से एक रुकन जकात है। इसको मानना हमारे लिए जरूरी है। जैसे कोई भी इमारत हो, बिल्डिंग हो, कोई भी घर हो, उसके लिए सुतून की जरूरत होती है, अहमियत है उसकी। सुतून ना हो, घर गिर जाएगा, छत गिर जाएगी। ऐसे ही अगर कोई एक रुकन भी, कोई एक खंभा भी इस्लाम की इमारत के इन 5 खंभों में से आप इनकार कर दें, ना माने, गोया कि आपने अपना इस्लाम अपने ऊपर गिरा लिया और आप मुसलमान बाकी नहीं रह जाएंगे। यह जकात की अहमियत है। तीसरी बात इस हवाले से मेरे भाई और बुजुर्गों, जकात की हिकमतें क्या है? अल्लाह ने जकात क्यों फर्ज किया है? किस मकसद से जकात फर्ज की गई? इसके पीछे हिकमत क्या है? लॉजिक क्या है इसके पीछे? तो नंबर 1, तज़किया। तज़किया यानी आपको गुनाहों से पाक करने के लिए, नफ्स की पाकी और सफाई के लिए,
नफ्स की तहारत और पाकिजगी के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुकर्रर किया, फरमाया खुज मिन अमवालिहिम सदाकतन तुतहिरहुम व तुज़क्कीहिम बिहा, फरमाया इनसे इनके माल की जकात लो, सदका लो, ये माल ये जकात इनको पाक साफ कर देगा, तहारत इनको अच्छा कर देगा, इनका तस्किया कर देगा, इनको गुनाहों से पाक साफ कर देगा। ये जकात की हिकमत है। नंबर दो, जकात की हिकमत क्या है? गरीब की किफायत करना, गरीब के काम आना, गरीब के घर का चूल्हा जले। एक मालदार जकात इसलिए दे ताकि गरीब के घर का चूल्हा जल सके, गरीब के घर राशन आ सके, गरीब के बच्चे भी सही तरीके से जिंदगी गुजार सके। इसलिए अल्लाह ने माल दिया है और माल में जकात फर्ज की है, अगर वो माल उस खास मकदार तक पहुंच जाए ताकि गरीब को भी सही तरीके से जिंदगी गुजारने का मौका मैसर आ सके और वो भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की इस दुनिया में सुकून के साथ सांस ले सके। ऐसे ही तीसरी हिकमत यह है, कर्ज की अदायगी। कर्ज की अदायगी, बहुत दफा ऐसा होता है इंसान जो है कर्जदार हो जाता है, कोई बीमार हो गया, कोई आफत आ गई, घर में आग लग गई, दुकान में आग लग गई, अब बेचारा इतना गरीब हो गया है कि जिंदगी गुजारने के लिए उसने किसी से कर्जा ले लिया, वो जो है किसी से मांग नहीं रहा, कर्जा ले लिया। अब वो हालात ऐसे पैदा हो गए कि कर्जा वापस नहीं कर पा रहा है, वो जकात का मुस्तहिक है, उसको जकात दें ताकि वो अपना कर्ज अदा कर सके, उसके कर्ज की अदायगी की सबील पैदा हो। इसीलिए जकात के जो मसारिफ हैं, जिन 8 लोगों का अल्लाह ने सूरह तौबा में नाम लिया है, उन 8 में से एक बंदा वो है कि जो कर्ज के बोझ तले दबा हुआ हो। तो मालदारों की यह जिम्मेदारी है कि ऐसे लोगों का पता लगाएं और ऐसे लोगों के कर्ज की अदायगी के लिए जकात का माल उसे दे ताकि वो अपने कर्ज की अदायगी कर सके। यह इस्लाम की तालीम है, इतना सुनहरा, इतना पाकीजा और इतनी जो है बेहतरीन तालीम शायद किसी और कानून में, किसी और दीन में, किसी और मजहब में आप नहीं पाएंगे। यह हमारे इस्लाम का, हमारे दीन का खासा है, इसकी खसूसियत है कि यहां गरीबों का भी ख्याल रखा जाता है, यहां मालदारों का भी ख्याल रखा जाता है। मालदारों, जकात दो ताकि तुम्हारे माल से गरीबों के घर का चूल्हा जल सके। और गरीबों को भी चाहिए कि अगर अल्लाह ने उन्हें किसी हिकमत के तहत गरीब बनाया है तो बजाय इसके कि भीख मांगे, बजाय इसके कि इनके उनके सामने हाथ फैलाएं, वो अल्लाह से दुआएं करें, अल्लाह के फैसले पर सब्र करें। ये दुनिया की जिंदगी है, चंद रोजा है, खत्म हो जाएगी। ऐसे लोग जो सिर्फ और सिर्फ यहां वहां से मांग करके काम चलाते हैं, ऐसे लोग किसी भी सूरत में अल्लाह के नजदीक अच्छे नहीं हो सकते। ऐसे ही मेरे भाई और बुजुर्गों, ज़कात फर्ज करने के पीछे एक हिकमत यह है ताकि आपके ईमान को मजबूती मिले। आप जब किसी को ज़कात दें और आपकी नीयत अल्लाह को राजी करना हो तो आपका ईमान मजबूत होगा, लेकिन अगर आपकी नीयत यह हो कि आप, हमारे यहां बहुत सारे लोग देखें ज़कात देते हैं तो ऐसा लगता है एहसान कर रहे हैं। ज़कात दे 100-100 रुपए के लिए, उलमा को यहां सुबह आओ, शाम को आओ, रात को आओ, कल आओ, परसों आओ, नरसों आओ, 100-100 रुपए के लिए एहसान कर रहे हो, वो तुम्हारे ऊपर एहसान कर रहे हैं, वो गरीब तुम्हारे ऊपर एहसान कर रहा है। ये 100-100 रुपए के लिए इनको उनको दौड़ाना, 500 रुपए के लिए 1000 रुपया देना नहीं है, और जो है 2-2, 4-4, 5-5 चक्कर लगवाते, और रोजे की हालत में बेचारा भूखा प्यासा और धूप की शिद्दत बर्दाश्त करके आपके पास आया, आप कहे कल आया, आज मेरा टाइम हो गया, ऑफिस बंद हो गई है, सेठ साहब नहीं है, फलाने साहब नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, फोन नहीं उठाओ, ये कौन सी हरकत? ये नादानी है आपकी, ये आपकी जहालत है, और ये आपकी जो है बेवकूफी है। ये कि अगर अल्लाह ने आपको माल दिया ना तो शुक्र अदा करें अल्लाह का, अल्लाह का शुक्र अदा करें और अपने माल की जकात निकाल, अगर सही नीयत हो तो ये जकात निकालना, किसी के हवाले कर देना, ये आपके ईमान को मजबूत करेगा कि अल्लाह का शुक्र, अल्लाह तूने मुझे मालदार बनाया, मैं किसी के काम आ रहा हूं, मैं किसी के काम आ रहा हूं, मैं किसी को दे रहा हूं, अल्लाह तेरा शुक्र है। इससे आपके ईमान में इजाफा होगा और ईमान में जब इजाफा होगा तो आपके माल में बरकत आएगी और आप और सही तरीके से जो है अल्लाह के रास्ते में खर्च करेंगे। नीयतों पर बात नहीं की जाती, लेकिन इस्लाम की जो एक तालीम है, आप जानते हैं, देखिए कितने वाकयात हैं कि बहुत सारे लोगों ने दुनिया में तिजारत शुरू किया तो मुकर्रर कर लिया एक कस्टमर पर इतना रुपया जो है हम अल्लाह के रास्ते में खर्च करेंगे। नतीजा यह है कि आज तक उनके कारोबार में अल्लाह बरकत दे रहा उनके कारोबार,
आप जानते बहुत सारी मिसालें इस तरीके से, लेकिन अगर आपका मकसद रिया नमूद और शोहरत हो कि आप जो है किसी को 2,000-4,000 रुपए का राशन दे और बाकायदा फोटो के साथ उसको जो है यहां वहां शेयर करें, तो आपसे ज्यादा जो है नादान कौन इंसान है, आपसे ज्यादा जो है निकम्मा इंसान कौन है कि आप जो है किसी की इज्जत के साथ खिलवाड़ भी कर रहे हो, अपना पैसा भी बर्बाद कर रहे हो और अल्लाह के नजदीक खुद को मुजरिम बना रहे हो। सही नीयत है तो यह जकात अदा करना आपके ईमान को मजबूत करता है। ऐसे ही जकात के पीछे एक हिकमत यह है कि मुसाफिर की मदद हो जाती है। एक मालदार इंसान है, घर से निकला लेकिन उसका बैग चोरी हो गया, उसका कार्ड गायब हो गया, उसके पर्स पर किसी ने जो है हाथ साफ कर लिया, अब वो बेचारा रास्ते में गरीब हो गया, गरीब हो, घर का अमीर है, घर के पास उसका बंगला है, अपना उसकी अपनी बिल्डिंग है, वो करोड़ों और जो है अरबों में खेलता है, लेकिन रास्ते में पहुंचा और जो है अनजान रास्ता है, ट्रेन का सफर है या जो है किसी और जगह वो जा रहा है, कोई पैसा नहीं, कोई सहूलत नहीं है कि वो जो है कहीं से पैसा निकाल ले, ना एटीएम है, ना मोबाइल है, ना कुछ है, सब कुछ खत्म हो गया। अगर आपको मालूम है तो आप अपनी जेब से उसका ताउन करना चाहे ताउन करें, और अगर जकात की रकम देना चाहे तो वो मुस्तहिक है, वहां पर वो मुस्तहिक है, लेकिन घर पहुंचने के बाद वो मुस्तहिक नहीं रह जाएगा, फिर जो है आप रास्ते में उसकी मदद कर सकते हैं। ये जकात के पीछे की एक हिकमत है। ऐसे ही मेरे भाई और बुजुर्गों, चौथी बात जकात के हवाले से, और वो ये है कि जकात देने के फायदे क्या है। आप जकात देंगे तो फायदा क्या मिलेगा आपको? तो फायदा नंबर एक कि सबसे बड़ा फायदा यह है कि अल्लाह ने हुक्म दिया है, आप अमल कर लो, तो इससे बड़ा फायदा क्या है भाई? हम अब्द हैं, हम गुलाम हैं, हम अल्लाह के बंदे हैं, और गुलाम का काम क्या होता है? मालिक जो कह दे बस वही करना है। मालिक ने कहा है, रब ने कहा है, जकात दो, जकात दे दिया, अल्लाह के हुक्म पर अमल कर लिया तो बस काफी है। दुनिया में कितने लोग भटके हुए हैं, दूसरे जो है बातिल माबूदों की इबादत कर रहे हैं। आपको अल्लाह ने मुसलमान बनाया और मुसलमानों में भी कितनी कैटेगरी है, कितने तरह तरह के लोग हैं, अल्लाह की इताअत की तौफीक नहीं मिलती है। कितना बड़ा फायदा है कि जकात अगर आपने दे दिया तो गोया कि अल्लाह के हुक्म पर आपने अमल कर लिया। अच्छा फायदा भी बता दूं, अल्लाह ने फरमाया वातिउल्लाह वातिउर्रसूला लअल्लकुम तुरहमून, अल्लाह की इताअत करोगे, रसूल की इताअत करोगे, तुम्हारे ऊपर रहम किया जाएगा। पता यह चला अल्लाह की इताअत करना आप पर अल्लाह की रहमत को नाजिल करता है। जकात दे करके एक मुसलमान अल्लाह की इताअत करता है, उसकी बात मानता है। दूसरा फायदा यह है, अमल का बेहतरीन बदला आपको मिलता है। और कितना बेहतरीन बदला आप जानते हैं, बार बार सुनते हैं, एक रुपया दे वो 10, 10 से 70, 70 से 700, वल्लाहु युदाइफु लिमन यशा, और अल्लाह जिसको चाहे जितना चाहे बढ़ा करके दे, उसे कोई रोकने वाला नहीं है, उसे कोई मना करने वाला नहीं है। तो अल्लाह की रहमत को 10 में 70 में 700 में समेट कर मत रख दे, अल्लाह जितना चाहता देता। प्यारे नबी ने क्या फरमाया, इत्तकुन्नार वलौ बिशिक्की तमरा, जहन्नम से अपने आप को बचाओ चाहे खजूर का एक टुकड़ा देकर के ही क्यों ना हो। खजूर का एक टुकड़ा कितने रुपए में आएगा? 2, 3, 4, 5 रुपए में आ जाएगा एक टुकड़ा खजूर का। वो 2, 3, 5 रुपया अगर अल्लाह की रजा के लिए है, आपने नेक नियती के साथ दिया है, इतना बेहतरीन बदला मिलेगा कि वो एक टुकड़ा आपको जहन्नम से नजात दिला सकता है। अगर आपने जकात दिया, आपने अपने माल की जकात निकाल दिया, तो गोया कि एक बेहतरीन काम आपने किया, इस्लाम के रुकन पर आपने अमल किया, और इसका कितना बेहतरीन बदला अल्लाह देगा आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। ऐसे ही एक तीसरा फायदा यह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन गुनाहों से आपको पाक साफ कर देता है। जकात क्या है? यह आपके माल की गंदगी है, आपके माल का मैल कुचैल है। बाज लोग इसे खुद खा जाते हैं, अपने पास रख लेते हैं, गलत बात है। तो ये जब जकात आप देते हैं तो ये जकात का अदा करना आपको गुनाहों से पाक साफ कर देता है। ऐसे ही जकात अदा करने से ये मत समझें कि आपके माल में कमी होगी। पहली बात तो ये कि वो आपका है ही नहीं, ये बात याद रखें, वो आपका है ही नहीं, वो आपको देना ही देना है। माल अगर है, रुपया पैसा है, सोना चांदी है, 2.5% आपको देना ही देना, वो आपका है ही नहीं। ये बात भूल जाए, बहुत सालों मेरा है, और भाई तुम्हारा नहीं है, वो तुम्हारा है ही नहीं, ये मत समझो कि मेरा है। वो आप दे देंगे जो आपका है ही नहीं, तो उसकी वजह से आपके माल में क्या होगा? इजाफा होगा।
आपके माल में बरकत होगी। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा नकसत सदकतुम मिन माल, सदका करने से माल कम नहीं होता, जकात देने से आपके माल में कमी नहीं आएगी। ऐसे ही पांचवा फायदा यह है कि जो बंदे जकात देते हैं, सदका जो करते हैं, चुपके से सदका करते हैं, अल्लाह के अर्श के साए में वो जगह पाएंगे। आप तसव्वुर करें कि नफली सदका करने का इतना बड़ा सवाब है, तो एक बंदा जब जकात अदा करे, रुकन पर अमल करे, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको कितना ऊंचा मकाम देंगे। ऐसे ही आखिरी बात यह है कि जकात अदा करने से अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत मिलती है, और अल्लाह की रहमत की जरूरत सबको है, सबको है। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस के अंदर बयान किया, जब भी अल्लाह से मांगो तो अल्लाह से उसकी रहमत का सवाल किया करो। क्यों? इसलिए कि कोई भी बंदा अपने अमल की बुनियाद पर जन्नत में नहीं जा सकता। साहबा ने पूछा आप भी? कहा हां मैं भी। अगर मुझे अल्लाह की रहमत ना मिले तो मैं भी अपने अमल की बुनियाद पर जन्नत में नहीं जा सकता। ये किसका हाल है? प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। हमारा और आपका क्या हाल है? कि हम और आप तो गुनहगार हैं, वो सबसे आला, सबसे ऊंचे मकाम पर फाइज है। वो उनका यह हाल है कि उनको अगर अल्लाह की रहमत ना मिले तो वो अपने अमल की बुनियाद पर जन्नत में नहीं जा सकते। तो हमें तो और ज्यादा अल्लाह की रहमत की जरूरत है। जकात देंगे अल्लाह की रहमत मिलेगी। अल्लाह ने कहा व रहमती वसीअत कुल्ल शय, मेरी रहमत ने हर चीज को घेर रखा है। फसअक्तुबुहा लिल्लज़ीन यत्तकूना व युतूना ज़कात, और मैं ये रहमत उन लोगों के लिए मैं लिख दूंगा जो लोग तकवा इख्तियार करते हैं और अपने माल में जकात निकालते हैं। जकात दोगे अल्लाह की रहमत मिलेगी, और अल्लाह की रहमत मिल गई तो नजात आपका नतीजा और आपका रिजल्ट बन जाएगी। ये जकात के हवाले से चंद एक बातें मैंने आपकी खिदमत में रखी। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है अल्लाह हम सभी को हलाल तरीके से माल कमाने और हलाल जगह पर खर्च करने की तौफीक अता फरमाए। मौला करीम हमें अपने पास मौजूद माल का सही इस्तेमाल करने की तौफीक अता फरमा। मौला करीम हम सभी को सदकात और खैरात के जरिए इसी जिंदगी के अंदर अपनी आखिरत को सवारने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह जिन लोगों के माल में जकात फर्ज हो रही है उन्हें सही तरीके से जकात निकालने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह जो हमारे दरमियान मालदार हैं उन्हें माल का सही इस्तेमाल करने की तौफीक अता फरमा। जो गरीब हैं ऐ अल्लाह उन्हें तेरे फैसले पर सब्र करने की तौफीक अता फरमा। मौला करीम हम सभी को कुरान और हदीस के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करने की तौफीक दे। सहाबे किराम का मनहज अपनाने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह जब तक दुनिया में जिंदा रखे इस्लाम और ईमान पर जिंदा रखे। खातिमा हो तो खातिमा बिलखैर हो। सल्लल्लाहु तआला अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहाबी अजमईन बिरहमतिका या अरहमर रहीम।